वॉच नहीं चल रही थी, रीज़न क्या था? बैक कवर ओपनर से इसका बैक कवर हमने ओपन किया और इसके बाद में इसका स्टेम हमने निकाला बाहर, और बाहर निकालने के बाद में केस से जैसे ही हमने डायल को बाहर निकाला तो क्या देखा कि हैंड्स आपस में टच हो रहे हैं। मिनट हैंड सेकंड हैंड्स को आपस में टच कर रहा है, जिसकी वजह से वॉच रुकी हुई है। हमने ट्विजर की मदद से थोड़ा सा जो है हैंड्स को आपस में सही से सेट किया, इसके अलाइनमेंट ठीक किया, और देखो वॉच फिर से स्टार्ट हो गई है।